आपको खबर दें, मरी में शदीद बर्फबारी से 19 सैयाह अपनी जान से चले गए। लोग गाड़ियों में फंसे हुए हैं और हजारों गाड़ियां कई फुट बर्फ में धंसी हुई हैं। हुकूमत ने मरी और इमदादी कामों के लिए पाक फौज की 5 प्लेटून तलब कर ली हैं, जबकि रेंजर्स और एफसी को भी कॉल दे दी गई है। वजीर दाखिला शेख रशीद ने मरी के मकामी लोगों से भी मदद मांग ली है और उनका कहना है कि उम्मीद है इंतजामिया रात तक बर्फ में फंसी गाड़ियों में से 1000 गाड़ियां निकालने में कामयाब हो जाएगी। जी हां, शेख रशीद ने बताया है कि 12 घंटे की मुसलसल कोशिश के बाद अभी भी कई रास्ते बंद पड़े हैं, जिन्हें खोलने का अमल जारी है। मरी में शदीद बर्फबारी से 19 सैयाह जान से जा चुके हैं। लोग गाड़ियों में अभी भी फंसे हुए हैं। पहली दफा पाकिस्तान में 15-20 साल बाद इतनी बड़ी तादाद